life every day। हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे rsisshreyavlogs पे। और आज बहुत बड़ी एक दुख की बात है जो मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। और शेयर करने वाली हूँ, नहीं दिखाने भी वाली हूँ। वैसे तो मैं दिखा नहीं सकती क्योंकि इस मोबाइल से मैं शूट कर रही हूँ और दूसरे मोबाइल से नहीं कर रही हूँ, तो इसलिए मैं ये तो ऐसे नहीं दिखा रही हूँ। लेकिन फ़ोटो खींच के मैं आप लोग के स्क्रीन में मैं दे दूँगी, आप लोग देख लेना। तो श्रेया ने आज क्या किया है, श्रेया ने मेरा मोबाइल जो है वो तोड़ दिया है। तो आप लोग देखो और श्रेया को बहुत डांटो क्योंकि वो बहुत बदमाश हो चुकी है। और जो है अभी फ़िलहाल मैं श्रेया के लिए वो शाम का नाश्ता बनाने जा रही हूँ, और मैं क्या बनाने जा रही हूँ वो आप लोग के साथ शेयर करूँगी आज। तो आज जो मैं बनाने जा रही हूँ वो बनाने जा रही हूँ श्रेया के लिए जो है सूजी। और सूजी में क्या ऐड करूँगी, ये जो है बादाम, काजू बादाम 2, और ये है मिश्री, काली मिश्री कहते हैं इसको। तो मिश्री मैं चीनी नहीं देती हूँ श्रेया को, तो मिश्री खिलाती हूँ इसलिए मिश्री। और ये तेज़पत्ता, और इसका श्रेया का जो दूध है वो, ये, और ये रहा सूजी। तो ये सब मिक्स कर, ताल मिश्री को ना मैं पहले मतलब बॉयल करके पानी की तरह बोल दूँगी, और पानी फिर इसको छान के फिर वो डालूँ, क्योंकि ताल मिश्री के अंदर बहुत ज़्यादा मतलब वो रहता है, पता नहीं क्या क्या काला काला कुछ दिखाई देता है, तो मुझे अच्छा नहीं लगता। इसलिए मैं पहले इसको बोल देती हूँ पानी में, उसके बाद छान के वो मतलब वो सूजी में ऐड करूँगी। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some. देखो श्रेया का जो है सूजी वो बन के रेडी हो गया है, और अभी श्रेया के खाने के लायक हो चुका है। तो अभी हम लोग मतलब कोई भी श्रेया को खिलाएगा, पता नहीं कौन खिलाने वाला है। तो चलो, ये देखो बैठी हुई है शैतान, उसको मैंने अभी थोड़ी देर पहले मारा क्योंकि उसने एप्पल गिरा दिया है, पानी गिरा दिया है इसलिए। और ये महारानी खिला रही है इनको। तो मैंने पहले बोला था ना हम लोग में से कौन खिलाएगा पता नहीं, तो ये खिला रही है श्रेया को। तो श्रेया खा रही है अभी मस्त होके। तो आप लोगों ने देखा कि श्रेया के लिए मैं कैसे सूजी बनाती हूँ। तो आप लोग का अगर इससे अच्छा बेटर कुछ आइडिया होता है तो मुझे प्लीज़ दीजिए कि क्या ऐड करूँ क्या नहीं ऐड करूँ, मुझे तो नहीं पता है। मैं सूजी ऐसे ही बनाती हूँ, ऐसे खिलाती हूँ उसको। तो और उसको मैंने बना के दे दिया, अभी वो उसकी मौसी खिलाएगी, उसको खिला रही है, आप लोगों ने देखा ही है। तो चलो आज के ब्लॉग को यहीं पे मतलब ख़त्म करते हैं, फिर कल मिलेंगे दूसरे किसी नए, पता नहीं क्या नया ला पाती हूँ कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन फिर भी कोशिश करूँगी आप लोगों के सामने कुछ नया लाने की। तो आज के ब्लॉग को बस यहीं पे ख़त्म करते हैं, फिर कल मिलेंगे दूसरे ब्लॉग में। बाय बाय, टाटा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट्स
पक्का कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिए। चलो बाय बाय।